दुनिया के कुछ खतरनाक जंगलों के बारे में रोचक बातें। नंबर 1, अमेज़न जंगल को दुनिया का सबसे बड़ा और खतरनाक जंगल माना जाता है। यह जंगल 70 लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। इस जंगल में कई तरह की जानलेवा बीमारियां फैलाने वाले जानवर पाए जाते हैं। नंबर 2, टाइगा फॉरेस्ट को दुनिया का सबसे खतरनाक और बड़ा जंगल माना जाता है। यह जंगल एशिया, यूरोप और नॉर्थ अफ्रीका तक फैला हुआ है। नंबर 3, सुंदरवन जंगल भारत का सबसे बड़ा और खतरनाक जंगल है। यह जंगल पश्चिम बंगाल में गंगा नदी के डेल्टा पर स्थित है।